देखे आप मेरे आ जाओ, आप मेरे आ जाओ। करण केवट क्यों नहीं तुम्हारा नाम? केवट तो नाम था यार। केवट भी बोलते हैं, निषाद भी। निषाद तो उसकी वो थी ना, निषाद केवट एक ही है। निषाद नाम था। ये रहेगा पहला केवट घाट। जब कई माता राम जी को बनास ले भेजे थे तो पहली गंगा पड़ती है सिंहवेरपुर, जहाँ पे निषाद राज मिले, निषादों के राजा। उन्होंने राम जी को गंगा पार करवाई थी। राम जी के साथ केवट जी यहाँ तक आए थे छोड़ने के लिए उनको। फिर यहाँ से लास्ट बार चरण पखार की केवट जी वापस चले गए थे अपने गाँव के लिए। इस साइड ये केवट घाट सिंहवेरपुर, अयोध्या के आज बगल पे ही कहीं। पहली गंगा वहीं पार की है। इस साइड रहेगा भरत घाट। रुझा पर घुमा के बोलना, पूरा घुमाना उसका, तभी तो बोलेगा, पहले बोलेगा। भरत क्या करने आए थे यहाँ? जब भरत जी राम को मनाने के लिए आए थे। मनाने के लिए यहीं आए थे, चित्रकूट में तो आए थे मनाने के लिए, पूरी फैमिली। हाँ, कौन सा? देवासी जनकपुरवासी यहाँ पे स्नान करके राम को मनाने के लिए गए थे राम घाट पे। अच्छा, वापस ले जा रहे हो क्या? जी अभी पहले मंदिर आएगा ना, वहाँ पे मंदिर में दर्शन होंगे ना। ये तो साधन से बना रहे हैं। यहाँ पे अलाउ नहीं, तब वो भी लगा रहे हैं तो क्या करेंगे। यहीं पे लोकल होंगे सब लोकल के लोग। ये सामने लिखा हुआ है, देखिए घाट पे नहाते समय साधु संतों का प्रयोग न करें। ये देखो, इसको बोलते हैं राघोप्रयाग संगम घाट। यहाँ पे 3 नदी का संगम होता है। कहाँ पे? इसको ये जो राम जी बने हैं यहाँ पे 3 नदी का संगम होता है। पहले मंदाकिनी जो सती आश्रम से निकलती है, दूसरा पैसनी है जहाँ पे कामातिरी के दूसरे मुखार्मिक से निकलती थी, वो लोग तो चुकी हैं। और गायत्री 3 साल में एक बार दूध की धार निकलती है यहाँ पे। यहीं पे दशरथ जी का पिंडदान किए थे। तो यहाँ पे रहेगा पहला मंदिर राम दरबार मंदिर, जहाँ पे चारों भाई बैठ के सभा दरबार लगाए थे, राम लक्ष्मण भरत शत्रुघ्न। यहाँ पे चारों भाई की सोने चांदी की मूर्ति है अष्टांग में बैठी हुई। वहाँ पे सभा दरबार लगाए थे, यहाँ पे पिंडदान किए थे बालू का बना के। उस टाइम पे कोई सामग्री नहीं थी तो गंगा जी से बालू निकाली, उसका पिंड बनाया, फिर पिंडदान किए थे। बाजू क्या बाजू? बालू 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 उस टाइम पे कोई सामग्री नहीं थी, जैसे आटा हो गया ये सब। तो हम गंगा जी से बालू निकाले, उसका पिंड बनाया, फिर पिंडदान किए थे यहाँ पे। उसके बाजू में रहेगा राधा कृष्ण जी का मंदिर, कामना मंदिर बाजू का मंदिर रहेगा। यहाँ पे 2 मंदिर रहेगा। उतरना कहाँ पर हमको? यहीं पे लगाएंगे। दूध में रहने के लिए आए थे तो पहले इनसे आज्ञा ली रहते। महादेव से यहाँ के राजा है महाराजेंद्र राजमत गजेंद्र। तेज ले जरा तेज।
डाल दे। सिर्फ वहीं पे पहुंचा जहाँ पर तूने बोलना है कुछ। इस मंदिर के पास में हल्का करियो। तुलसीदास के बारे में थोड़ा बता रहा वो देख देते लगे डंडा आ गया। हमारी कितने बजे तक चलती है नौका यहाँ पे? रात को चलते हैं 9-10 बजे तक। 9-10 बजे तक चलते, 11 बजे तक। रात में तो अलग ही नज़ारा है इसका। अरे ये सब चलती है, लाइट है ना जो बारीक, ये सारी लाइटें चलती है सब पूरे पे, अलग अलग कलर का। ये लगी ना बरीक लाइट है ये। अरे तुलसीदास जी हैं। और यहाँ पर क्या होता है? यहाँ पे रहेगा देखो दो मंदिर। पहला रहेगा भरतला मंदिर, जब भरतला चित्रकूट में राम जी को मनाने के लिए आते हैं। जब राम जी बोलते हैं हमारा दुकुल के हमारे प्राण जाए पर वचन न जाए, तब भरतला उनकी चरण पादुका अपने शीश पर रख के वापस अयोध्या चले गए थे यहीं से। और ये बाजू पे रहेगा तुलसीदास जी गुफा, जहाँ तुलसीदास जी महाराज चंदन से बैठे हैं। यहीं पे हनुमान जी तोते को धारण करके दो अवले थे। चित्रकूट के घाट पे भैसनंदन की भीड़ है, तुलसीदास चंदन से तिलक हुए। ये बगल पे रहेगा तुलसीदास जी बैठे हुए हैं। ये जो घाट इसको बोलते हैं राम घाट। यहाँ पे राम जी 11.5 साल स्नान किए थे इसी घाट पर। 11.5 साल यहाँ पे स्नान किए थे इसलिए जी। यहीं पे शाम को आरती होती है, जैसे काशी और बनारस पे आरती होती है वैसी आरती होती है। यहाँ पे 5 आरती होती है। शाम को होती है डेली। शाम को आरती देखे जाओगे क्या? क्या क्या क्या? ये जो सामने पे पीपल बना है, इसी पर हनुमान जी बैठ के तो बोले थे तोते के रूप धारण करके। चित्रकूट के घाट पे भैसनंदन की भीड़, तुलसीदास चंदन से तिलक दे सकते। क्या अर्थ हुआ इसका? अर्थ तो बता दे पूरा। नहीं आता अर्थ? आता है उसका श्लोक का? नहीं, चलो कोई बात नहीं, आता है। अब इसके बाद रहेगा आगे में बनवासी राम मंदिर। जैसे राम जी आए थे बनवासी बेस पे, उसी बेस में दर्शन होता है। आप फिर इससे ये सामने वाला घाट रहेगा जानकी घाट। कौन सा वाला? ये सामने पे रहेगा बनवासी राम मंदिर। जैसे कि माता राम जी को बनवास ले भेजे थे साधु वेश पे, उसी वेश में यहाँ पे दर्शन होता है। राम लक्ष्मण जानकी की 5-5 मीटर की मूर्ति यहाँ पे, और 30 फीट के बैठे हनुमान जी। सामने पे 30 फीट के बैठे हनुमान जी।